अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। मैं आज आपको दिखाऊंगा ये राड है J421 J421 नंबर है और 12 नंबर इसमें राड होता है, जो बहुत यानी कि बारीक राड है। ये वेल्डिंग राड होता है इसमें, यानी कि कोई भी वेल्ड वगैरह आप कर सकते हैं इससे, यानी कि लोहे को वेल्ड किया जाता है। बहुत ही अच्छा पाक ब्रिज का ये राड है, बहुत अच्छी कंपनी है। और जब भी आपने राड इस्तेमाल करने हो, इसी कंपनी के राड आप इस्तेमाल करें, बहुत अच्छा रिज़ल्ट देंगे। इस्तेमाल करके मेरे इनबॉक्स में कमेंट्स करें, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। शुक्रिया।